रेडियो बिस्मिल्लाइस के नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू दोस्तों आज की वीडियो में हम आप दोस्तों को बताएंगे कि अल्लाह ताला ने हजरत ईसा अलैहि सलाम को आसमानों पर जिंदा कैसे उठाया दोस्तों वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हजरत ईसा अलैहि सलाम को बहुत से मुआजा से नवाजा फिर भी यहूदियों ने आप आलम की तकजीब व मुखालफत की और हर मुमकिन तरीके से आप आल को सताया यहाँ तक कि आप आलम किसी भी शहर में अमन से ना रह सके आप आई सलाम अपनी वालद मोहतरमा हजरत मरियम आलाम के साथ खाना बदोश होकर इबादत में मसरूफ रहते इस तरह आप ने काफी उम्र गुजार थी फिर भी इन बदब्तों को सबर नहीं आया और शाहिद मक्श को हजरत ईसा आलाम के खिलाफ भटकाया एक शख्स जो लोगों को गुमराह कर रहा है और बादशाह के खिलाफ राया को उबार रहा है यह सुनकर बादशाह भड़क उठा और इसने फलस्तीन के हाकम को लिखा की इस शख्स को गिरफ्तार करके सूली आरोप चढ़ा दो फलस्तीन के हाकम ने इसकी तामील की और यहूदियों की एक जमात को साथ लेकर रात के वक्त आप सलाम के घर का मुहासरा कर लिया हजरत ईसा आलाम ने यह मामला देखा और आप आलाम को यकीन हो गया की मुहासरा करने वाले घर में जरूर दाखिल होंगे या मुझे घर से निकलकर मुकाबला करना पड़ेगा तो आप आलाम ने अपने रफी कैन से फरमाया तुम में से कौन ये बात पसंद करता है कि अल्लाह ताला उसकी शक्ल सूरत मुझ जैसी बना दे ताकि वो गिरफ्तार हो जाए और मुझे नजात मिल जाए वो जन्नत में मेरा साथी होगा इस पर एक नौजवान तैयार हो गया आप की दुआ से अल्लाह ताला ने इस नौजवान को आप आलाम जैसी सूरत दे दी और हजरत ईसा आसमाम को हालत ऊंग में जिंदा आसमानों आरोप उठा लिया जब आप आलैसम जिंदा आसमानों आरोप उठाए गए तो लोग इस घर ऐसी बाहर निकले मुहासरा करने वालों ने हजरत ईसा आलाम के हम शक्ल आदमी को ईसा कर गिरफ्तार करके सूली आरोप चढ़ा दिया यहूदियों ने बड़ी खुशी का इजहार किया की कि हमने ईसा आलाम को सूली आरोप चढ़ा दिया है आम ईसाइयों ने भी लाइल की बना पर इनकी बात मान ली हालांकि हकीकत में वो हजरत ईसा आई सलाम को सूली देने में नाकाम रहे अल्लाह ने कुरान मजीद में अरशाद फरमाया इन्होंने ईसा के खिलाफ साजिश की और अल्लाह ने भी तदबीर की और अल्लाह बेहतर तदबीर करने वाला है वो वक्त याद कर जब अल्लाह ने फरमाया ईसा मैं तुम्हें पूरा पूरा आपकी रूह को जिस्म समेत अपनी हिफाजत में लेने वाला और अपनी जानब जिंदा उठाने वाला हूँ तुम्हें कुफार से पाक करने वाला और तुम्हारे मानने वालों को क्यामत तक कुफार पर गालब रखने वाला हूँ फिर तुम सबको मेरी तरफ ही लौट कर आना है उस वक्त मैं तुम्हारे आपस के इख्तलाफात का फैसला करूँगा जब अल्लाह हजरत ईसा आई सलाम को आसमानों पर जिंदा उठा लिया तो आप सलाम के मानने वाले तीन ग्रोहों में बट गए एक ग्रोह ने हजरत ईसा आल को अल्लाह करार देते हुए कहा खुद अल्लाह हमारे दरमियान कुछ अरसा मौजूद रहे फिर आसमान की तरफ चले गए दूसरे ग्रोह ने हजरत ईसा आई को अल्लाह का बेटा करार देते हुए कहा हमारे दरमियान अल्लाह का बेटा कुछ अरसा मौजूद रहा फिर जब अल्लाह तहा तो इसे अपनी तरफ उठा लिया तीसरे ग्रोह ने हजरत ईसा आई को अल्लाह का बंदा और रसूल करार देते हुए कहा कि हमारे अंदर अल्लाह का बंदा और इसका रसूल कुछ अरसा मौजूद रहा फिर जब अल्लाह ने चाह इसे अपनी तरफ उठा लिया हजर नबी करीम सलम ने फरमाया उस, उस जात की कसम जिसके कब्जे में मेरी जान है जरूर वो वक्त आने वाला है की तुम में हजरत ईसा बिन मरियम आलामाफ़ करने वाले हुक्मरान बनकर उतरेंगे वो सलीब को तोड़ेंगे टैक्स को खत्म कर देंगे इस दौर में माल की इतनी ज्यादा कसरत होगी कि को कोई भी माल लेने वाला मौजूद नहीं होगा इस वक्त अल्लाह के सामने एक सजदा करना दुनिया और इसकी तमाम चीज़ों से ज्यादा कीमती होगा हजूर नबी करीम सरशाद फरमाया कि क्यामत से 40 साल पहले हजरत ईसा सलाम को अल्लाह तस्जिद की मशी जानब सफ़ेद उतारेंगे। इनके बदन में सुर्ख मायल गहरी की दो चादरें होंगी और वह फरिश्तों के बाजों का सहारा लिए हुए होंगे जब सर झुकाएंगे तो सर ऐसी पानी टपकेगा और जब उसार उठाएंगे तो पानी के कतरे मोटों की तरह टपक रहे होंगे और ऐसा महसूस होगा कि जैसे वो गुसल करके आ रहे हों और एक अरसे तक हुकूमत करेंगे कुफार से जहाद करेंगे और दज्जाल को कत्ल करेंगे और तमाम जरूरी काम पूरा करने के बाद तिबी तौर पर वफात पा जाएंगे लोग इनकी नमाज जनाजा पढ़ेंगे और इन्हें रसोली अक्रम सलम के पहलुओं में दफन क्या दिया जाएगा दोस्तों मजीद इस तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए इजाजत दीजिए अल्लाह हाफिज